स्वागत है। तो आज अपने पास इंट्रा V10 नहीं है। तो इसमें फॉल्ट है कि गाड़ी नो स्टार्ट है, क्रैंकिंग कभी कभी झटके में बंद हो रही, झटका मार के, और कभी स्टार्ट हो रही, कभी नहीं हो रही। तो अभी अपन इसको स्कैन करते हैं। चेक लाइट आ रहा था इसमें, अपने लॉन्च के स्कैन प्लस एक से स्कैन की। इसमें अपने को डायग्नोस करने के बाद फॉल्ट रहता मिला कि 2-4 फॉल्ट आ रहे थे कि क्रैंक सेंसर, क्रेम सेंसर, SCR। अभी अपन देखते हैं इंट्रा V10 में सिस्टम सिलेक्शन, EMS, स्टेप बाय स्टेप रीड फॉल्ट कोड। अभी तो नो फॉल्ट कोड, अपन इसको फॉल्ट कोड सेव करके रखे इसके। तो अभी चेक करते हैं अपन। जो अपना डाटा सेव करते हैं उसमें अपन जाएंगे। अभी यूज़र इंफॉर्मेशन में लोडिंग हो रहा है। माई रिपोर्ट में जाएंगे। माई रिपोर्ट में डाटा में हमने स्कैन किए थे, देखिए नॉक सेंसर का भी आया है। तो क्रैंक सेंसर नो सिग्नल। तो हम बारी बारी इसका सप्लाई में बताऊंगा आपको। इसमें क्रैंक सेंसर तो फॉल्टी नहीं था, लेकिन फॉल्ट कहाँ पे था मैं आपको बताता हूँ। क्रैंक सेंसर की जो नीचे लगा रहता है ये हंडी में, वहाँ पे आपको उसमें 2 पिन वाला रहता है, उसमें आपको मिलेगा एक में 2.5, 2.4 ऐसा समथिंग हो पाएगा। एक में 2.5 और दूसरे में 2.5 के करीब आएगा। तो सेंसर भी हमने चेंज करके देखा, लेकिन फॉल्ट था इसकी जो कपलर है, इसका जो सॉकेट है, सॉकेट की जो पिन है, ये पिन उसके पिन ढीली रहने की वजह से ये फॉल्ट कोड बार बार आ रहा था। और गाड़ी कभी चालू हो रही थी, कभी नहीं हो रही थी। और फिर भी उसके वजह से सेंसर हो गया फॉल्टी। तो हमने सेंसर भी चेंज कर दिया और सॉकेट भी चेंज कर दिया। और गाड़ी अभी मैं आपको सेंसर दिखाता हूँ। ये देखिए बॉश का सेंसर है, तो ये हमने लगाया है। और इसमें जो ओरिंग आती है, ओरिंग भी चेंज कर दी है। और इसमें क्या होता है कि जो सॉकेट होता है, कभी कभी हम इस बारे में मतलब कंफ्यूज हो जाती है कि सेंसर डालने के बाद गाड़ी चालू नहीं हो रही। तो छोटी छोटी बातों पे हमें ध्यान देना पड़ता है कि कभी कभी बार बार फॉल्ट कोड आ रहा, तो जो उसकी सॉकेट है, सॉकेट की जो पिन होती है 2 पिन, तो कभी कभी ढीली भी रहने से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तो ये हमें ये बात इम्पोर्टेंट है, हमें ध्यान रखना है। अभी देखिए हम गाड़ी ओके हो गई, गाड़ी चालू करना है अपना। गाड़ी अभी स्टार्ट हो गई है। वीडियो कैसा लगा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। गाड़ी स्टार्ट है अभी।